रॉयल एनफिल्ड शॉटगन 650 तो ये नुआ बाइक जो लॉन्च होती 650cc फास्ट टाइम पूरा बब्बर स्टाइल माने जमती कौन है ना ट्रायम्फर बब्बर गोटे थिला तो सेमती टाइप गोटे लुक्स जो मोटोवर्स इवेंट रे लॉन्च है ये गोटे पूरा कस्टम पेंट आ कस्टम हैंड पेंट रे मात्र 25टा बाइक रिलीज होती जोटा कि से लकी कस्टमर मैंने जो मैंने से मोटोवर्स अटेंड कर मिल पार पाखापाखि जनवरी मस पर से तो एक्जाक्ट डेट बाहरी कि जनवरी मस पर समस्त पब्लिक रिलीज हम 650 बाइक गुरा कौ कलर आसो कौन आसो किसी इनफर्मेशन ना कि कौन कि बबर स्टाइल बाइकटा जब लगुच आउ जो 750 सीरीज जो हार्ली डेविडसन कि आउ जो 750cc जो बाइक घरिका ताको लोग कहीं किणवेनि कौन पाई ना रॉयल एनफिल्ड गोटे आम इमोशन अच्छी किंतु कौन तादे बुलेट लिखाई न खाली लिखाई शॉटगन 650 तो आमको बुलेट लेखा गोटे स्टिकर तादे मारिया पड़ो।